ये वाला बर्गर बनेगा। क्या क्या डले भाई इसमें? बता नाम बता ना। आलू की टिकिया और पत्ता गोभी टमाटर और चीज़ चीज वाला लगता है। चीज़ नहीं वाली चीज़ डालने दीजिए यार। चीज अलग लगेगा। ये महंगा है। जब तो लगेगा बर्गर चीज़। चीज तो प्राइस है। मजा आया। कितने काम हो जाए जब भाई दिन में? कम का हो रही है। चटनी भाई डालना थोड़ी सी डाल दूँ। हाँ डाल दो लड़की खाई। क्रीम डाल उसमें। सब चीज डलेगी अभी। हैं? ये सब चीज डलेगी। चिकन को देना लपेट देना है। गरम करने से ले जाएंगे। लपेट कराना है। सेव तो डाल। सेव भी सेव नहीं डाले? डालते नहीं है यार इसमें। सेव डालते हैं ना यार। डाल देते हैं। खाओ पैक करना। पैक कर दे यार भाई। तो कागज में कर दीजिए। बना दे रही मसाला मसाला डाल के। हाँ पैक कर देंगे। कम हो गया इसका रेट क्या? रेट कम हो गया? 6 रुपये 7। हाँ